हेलो नमस्कार। मेरा नाम है धर्मेश पटेल और आज मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ। प्रिंटर हेड ख़राब हो जाए तो उसको कैसे रिपेयर करते हैं। तो आजकल तो प्रिंटर तो सभी के पास होता है, घर में या ऑफिस में कहीं पे भी। और कभी कभार क्या है कि हम उसको यूज़ नहीं करते हैं तो उसका हेड ख़राब हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है, तो हम उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। ये मैंने कुछ कॉपी निकाली है, तो मेरा ये हेड में कितना प्रॉब्लम है वो आप देख सकते हो कि लाइनिंग बहुत ज़्यादा आ रही है। तो अभी इसका मैंने पहला जो एक कॉपी निकाला है वो बिल्कुल ब्लैक निकला है, और दूसरा कॉपी में लाइनिंग आप देख सकते हो इसमें। तो इसको मैंने कैसे ठीक किया है तो वो मैं आपको बताता हूँ। तो उसके लिए आपको एक इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी, ये चीज़ की। तो ये चीज़ आप जितना बड़ा हो सके तो उतना बड़ा आप लीजिए, क्योंकि हमको एयर प्रेशर से ब्लॉक हटाना है जो हेड में हो गया हो। तो अभी मेरे पास छोटा है तो मैंने छोटा लिया है। तो फिर अब शुरू करते हैं आगे की ये प्रोसेस कैसे ठीक होता है। तो ये मैंने इंजेक्शन ले लिया है। अब आपको करना क्या है कि इसको जो भी हेड में कलर में प्रॉब्लम आ रहा है तो उसमें आपको एयर खींच लीजिए इसमें इंजेक्शन में से। फिर आपका जो भी कलर में प्रॉब्लम आ रहा है इंक में वो उसमें आप डाल दीजिए। मेरा वाला ये ब्लू है तो मैं अभी ये ब्लू कलर में डालने वाला हूँ। तो अभी इसमें क्या करना है, इसे यहाँ से डाल देना है धीरे से। तो ये मेरा अंदर पूरा हो गया है, अंदर डाल दिया मैंने। अभी क्या करना है, एक नेक्स्ट स्टेप और है इसमें, और एक छेद रहता है वो आपको एक कवर करना है जो ओवरफ्लो के लिए, एयर इंक के लिए रहता है। तो उसको भी आप लॉक कर दीजिए ताकि वहाँ से एयर बाहर ना निकले, प्रेशर अंदर का अंदर ही बना रहे। तो इसके लिए मैंने यहाँ से वो लॉक कर दिया है। अब क्या करना है, अभी ये क्लीनिंग आप जैसे ही प्रेस करेंगे तो उसके साथ आपको आपको एक क्लीनिंग का प्रोसेस इंटरनल आता है सिस्टम में, वो आपको करना है। अभी मैंने ये किया है ऐसे, तो ये ऑटोमेटिक ऊपर आ गया है। तो आपको कहाँ से करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। प्रिंटर में एक ऑटोमेटिक हेड क्लीनिंग का सिस्टम होता है, तो हम उसी से करेंगे। तो ये रहा मेरा क्लीनिंग का ऑप्शन। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक है, कलर है, और सारे के सारे हैं। तो यहाँ से आप जो भी कलर में प्रॉब्लम है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैं अभी यहाँ से ऑल सिलेक्ट करने वाला हूँ। ये मैंने ऑल सिलेक्ट कर लिया है। अभी इसको क्लीनिंग का प्रोसेस हम स्टार्ट करेंगे। जैसे ही हम प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं तो ध्यान रखिए आपको एयर का प्रेशर तभी देना है, ना ही आपको प्रिंट निकालते समय और ना ही उसके बाद। जितना टाइम आपका क्लीनिंग का प्रोसेस चल रहा हो तभी आप उसको एयर का प्रोसेस दे दीजिए। जितना आपका एयर दीजिएगा प्रेशर, उतनी तरह से अच्छी तरह से क्लीनिंग हो जाएगा आपका हेड। तो यहाँ से कहीं से आप देख लीजिए, कहीं से एयर तो बाहर नहीं निकल रहा है, वो चार सीधे चेक करिए। एक से दो बार या तीन बार ज़्यादा से ज़्यादा कंप्लीट आपका प्रोसेस पूरा हो जाएगा, हेड बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, क्लीन। और कोई करने की ज़रूरत नहीं, आपको बिल्कुल नया हेड होगा वैसे आपको रिजल्ट आएगा प्रिंट में। आपको मैं दिखाता हूँ कि मेरा कैसे था पहले हेड। आप देख सकते हैं इसमें ये पेपर में एक से दो लाइनें आई है, बाकी पूरा पेज प्लेन है और कोई भी प्रिंट ही नहीं हुआ है। और मैंने एक बार क्लीन किया तो इतना इतना लाइन में प्रिंट हो गया है, इतना रिजल्ट अच्छा आ गया है। और 99% चांस है कि हेड बिल्कुल आपका ओपन ही हो जाएगा। तो मैं एक आपको एक प्रिंट दे के आपको चेक करता हूँ कि अभी मेरा कितना प्रिंट आ रहा है। तो यहाँ से मैंने ब्लू कलर का चेक करने के लिए एक ब्लू इमेज लिया है, तो मैं ब्लू का एक प्रिंट दूंगा। तो आप जो भी कलर का प्रिंट देना चाहते हैं उसी में आप दीजिएगा, क्योंकि बाहर का दूसरा कोई कलर आपका यूज ना हो। तो अभी मैंने थोड़ा वेट करता हूँ, प्रिंट निकलते समय कितना निकल रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा। आप देख सकते हो मेरा ये तीसरा प्रिंट भी निकल गया है, तो कितना डिफरेंट आया है आप देख सकते हो अपने हिसाब से। मैंने तीन से चार कॉपी निकाली है तो इतना, तीन प्रेशर में इतना आ गया है। तीनों का डिफरेंट भी आप देख सकते हो कितना अलग अलग है। हेड बिल्कुल क्लीन हो चुका है। ये मेरा 3 महीने पुराना
प्रिंटर था, मैंने उसको क्लीन किया है। तो आप भी ये ट्रिक को यूज करके अपना प्रिंटर का हेड आसानी से ठीक कर सकते हो, और अपना नया प्रिंटर का हेड डलवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आसानी से ये 99% प्रिंटर हेड में ऐसे ठीक हो जाता है। बट अभी आपको यहाँ से मैं एक और ट्रिक आपको बता दूँ कि आपको यहाँ से एक एक बार थोड़ा सा प्रेशर होगा तो ठीक ना हो, तो उसके लिए आपको ज़्यादा प्रेशर की भी ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा ज़्यादा प्रेशर भी दे के ठीक कर सकते हो। आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मेरी और नई जानकारी आपको मिलती रहे।